बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज भी हमारे पास एक ये बर्फ़ी मखानी, हम इसे चेक करेंगे कि क्या है इसका जी। फ़िलहाल तो ये जो फूल है ये बड़ा हार्ड हुआ है, शाफट इसकी घूम नहीं रही। तो इसे खोलेंगे, खोल के चेक करेंगे। सबसे पहले इसके पीछे ये 3 पेच लगे होते हैं। इसकी बॉडी को ये 3 पेच खोल लेंगे जी। पेच खोल के बॉडी हमने अलग कर दी है। इसके अंदर से आती हैं जी 3 तारें। तारों को ये एहतियात से खोल लेंगे कि बाइंडिंग से ये निकल ना जाए। ये है कैपेसिटर इसका। ये कैपेसिटर भी हमने खोल दिया है। उसके बाद ये स्विचिंग तार लगी होती है तो ये निकाल लेते हैं। ये तार और ज़्यादा कर लेते हैं और ये है जिसका होल, इसे खोल लिया। इसकी सील लगी हुई है, इसको निकाल लेते हैं। ये प्लेट के हमने 4 काबले थे, ये खोल लिए हैं। अब ऐसा ऐसा इस शाफट के ऊपर जोर लगा के ये प्लेट हम पीछे निकालेंगे एहतियात से कि ये प्लेट ना टूट जाए इसकी। ये बैरंग बिल्कुल इसका जाम हुआ है, सख्त है। इसका बैरंग चेंज करेंगे। चोट के साथ हमने बैरंग निकाल लिया इसका। तो अब हम नया बैरंग ले आते हैं जी और ये सील वगैरह ये डाल के आपको दिखाते हैं। शाफट से हमने बैरंग उतार लिया है जी और ये जो बॉडी के अंदर बैरंग वाली जगह है इसको हम अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। इसके अंदर जो कचरा वगैरह है उसको निकाल लेंगे जी। पहले पेचकस की मदद से जी इसको साफ़ करेंगे जी। इसको साफ़ करने के बाद जी अब ये है जी सील वाली जगह, इसको भी हमने पेचकस के साथ साफ़ कर लिया है। इसमें कचरा निकाल लिया है जी। तो अब हम बैरंग डालते हैं जी नया। ये जी बैरंग सील ये हो गया जी। टिक्की इसकी, हैंडल और ये बटन ये नया लेके आए। ये कप हो गया जी। अब हम इसको बैरंग लगाते हैं जी। सबसे पहले हम बैरंग को शाफट के ऊपर चढ़ाएंगे और शाफट के ऊपर चढ़ाते हुए ये कोशिश करनी है कि ये बारले वाली जो कोन है इसके ऊपर हम चोट ना लगे, अंदर वाली कोन पे चोट लगानी चाहिए। थोड़ा सा बैल लगा के इसको फिटिंग करते हैं।
बेयरिंग शाफ्ट के ऊपर फिट हो गया। अब हम इसको रोटर को डालेंगे जी। इसके ऊपर हम प्लेट फिट करेंगे और कोशिश ये करनी है जी कि प्लेट को ज़्यादा सख्ती से चोट ना लगे, क्योंकि ये बिल्कुल नरम सी प्लेटें आती हैं जी, टूट जाती हैं अक्सर। बड़े एहतियात से प्लेट को फिट करना है जी। अब बिल्कुल ये देखिए जी, रोटर हमारा बिल्कुल रवां चल रहा है जी। तो सबसे पहले हम इसकी कैपेसिटर वगैरह फिल करते हैं जी, सील वगैरह बाद में डालेंगे हम। ये हमारे पास है जी 3 तारें, ये जी हमारे पास है ये 3 तारें जी। तो इनमें से अब हमें पता करना है कि मेन कौन सी है और वो कैपेसिटर वाली कौन सी है। इनको तो वैसे कलर ये है कि रेड जो है वो मेन है और जो 2 ब्लैक हैं वो कैपेसिटर की हैं। अगर एक रंग भी हो चेक करना हो तो उसका आसान तरीका ये है कि हम सीरीज लीड लगा लेंगे और चेक करेंगे। ये 2 ब्लैक हम आपस में मिलाते हैं, ये देखें स्पार्क हो रही है, लेकिन बल्ब जो है बिल्कुल नहीं चल रहा, आपस में मिलाने से जल रहा है। यहाँ पे कोई थोड़ा सा भी नहीं जल रहा। एक रेड और ब्लैक लगाते हैं तो जलना शुरू हो गया जी। दूसरी रेड और ब्लैक आपस में मिला देंगे तो ये जलना शुरू। जो तारें आपस में सबसे ज़्यादा कम बोलें, जिन पे सबसे कम बल्ब जले, वो 2 होती हैं जी कैपेसिटर की। तो ये 2 ब्लैक वाली हैं, इनको हम लगाते हैं कैपेसिटर। तो ये 2 तारें जो हैं ब्लैक वाली ये हैं जी कैपेसिटर की। अब हम इसे कैपेसिटर लगाते हैं। इसके लिए ये 2 तारें ये हैं जो बिजली की तारें, एक लगाएंगे हम कैपेसिटर को और एक लगाएंगे जी ये जो मेन वाली है। ये अगर चक्कर चेंज करना तो दूसरी साइड पे लगाएंगे। तो कोशिश ये करनी है कि ये 2 तारें हैं जी कैपेसिटर की, जिस पे बल्ब आपका ज़्यादा जले आपने मेन तार उसके साथ लगानी है जी। यहाँ पे देखें जी ये बल्ब जल रहा है जी, और इधर से अब हम तार चेंज करते हैं, चक्कर भी चेंज हो जाएंगे लेकिन बल्ब नहीं जलेगा। अभी इसका हम फोन लगाते हैं। पहले तो ये इसका बटन फिट करते हैं और इसका हैंडल जो है दस्ती वो लगाते हैं जी। ये जी बटन और दस्ती हमने लगा दी है। ये 2 तारें हैं जी मेन की, इसके कनेक्शन बड़े आसान है जी। ये
एक तार जो मेन वाली है वो हम लगा देंगे जी बटन में। डायरेक्ट बटन में आ गई। और दूसरे वाली जो है ये वाली तार हम इसके साथ डायरेक्ट लगा देंगे जी, जो मोटर की मेन तार है उसके साथ। अब एक तार हम बटन की दूसरी साइड से निकालेंगे जी, आउट करेंगे। ये दूसरी तार हमने निकाल ली है जी स्विच की दूसरी साइड से जी। इस तार को जी, ये जो मोटे नंबर वाली तार है जी, जो कैपेसिटर को लगे, इसके साथ मिला के ऊपर हम चढ़ा देते हैं स्लीव। जी इसके साथ मिला के हम स्लीव चढ़ा दी इसके ऊपर। जी दूसरी जो है वो दूसरी स्लीव चढ़ा दी। इसके ऊपर अब हम कर लेंगे जी, इसको टेप कर देंगे जी, स्लीव में उतर न जाए और शॉर्ट ना हो। तार को इसके साथ से रखते हैं तो बक्स को बंद कर देंगे जी। और लगा देंगे ऐसे जी। ये डोल हमने लगा दिया जी। अब इसके सामने ये है जिधर यहाँ पे हम सेल फिट इस तरीके से ऊपर से हम इसकी सील फिट कर देंगे जी। ये जी सील हमने फिट कर ली है। इसके ऊपर ये नट लगाएंगे तो नट थोड़ा लूज है, इसलिए इसके ऊपर हम थोड़ी टेप लगा देंगे जी इस तरीके से। सेट कर दिया। अब हम इसे चला के चेक करते हैं। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह ये भी
बिल्कुल ठीक चल गई है। अब हम इसकी शार्ट चेक कर लेंगे जी। अब हम इसकी शार्ट चेक करेंगे। शार्ट चेक करने का तरीक़ाकार ये है कि ये एक तार हम बॉडी को लगाएंगे, दूसरी हम स्विच को लगाएंगे जी। बल्ब हमारा नहीं जला, मतलब है कि शार्ट नहीं है। अब इंशाल्लाह किसी नई वीडियो के साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी जी। अल्लाह हाफिज़।